चिड़िया ने सबको जगाया। जब हम सुबह जाग नहीं पाते तो हमें हमारे माता पिता जगाते हैं। इसी तरह चिड़िया ने अपने सभी साथियों को जगाया। एक पेड़ पर एक चिड़िया घोंसला बनाकर रहती थी। सवेरा होते ही सूरज निकला। चिड़िया ने देखा सब अभी तक सोए हैं। वह मुर्गे के पास गई। उसने उसे जगाया। मुर्गा बोला, कुकड़ूकू, कुकड़ूकू। पर तब भी कोई नहीं जागा। फिर वह हाथी के पास गई। उसे जगाया। हाथी को साथ लेकर वह नदी किनारे गई, जहां बंदर पेड़ पर सोया था। हाथी ने सूंड में पानी भरकर बंदर पर डाल दिया। वह चौंक कर जागा। बंदर ने गन्ना तोड़कर हाथी को दिया। अब चिड़िया खरगोश के पास गई। उसे जगाया। फिर उसने चोंच में चावल का दाना उठाया। उसने उसे चूहे के बिल में डाल दिया। चूहा जाग गया। जब सारे जाग गए तो बंदर एक तरबूज ले आया। सबने मिलकर खाया। तरबूज खाकर सब अपने अपने कार्य में लग गए।